छह हजार रुपए की बैटरी है, हम इसको तैयार कर रहे हैं सिर्फ 3000 रुपए में। क्या कर रहे हैं, न्यू सेल लगा रहे हैं, इसलिए हमने नए सेल्स मंगवा लिए। ये देखें, ये है ब्रांड न्यू सेल, जो ये आपको कम से कम 2-2 घंटे बैकअप देगा। ये देखें, अब जोड़ा लेते हैं तो ये 12,000 रुपए का, 13,000 रुपए का, ये मैं आपको सिर्फ 5,000 रुपए में तैयार कर दूंगा नए सेल लगा के। तो अगर वो T470 की टर्नल बैटरी होती हैं, G5 HP 850 G5 की बैटरी है, इसकी ये देखें, इधर लेके आए, ये देखें, ये है ब्रांड न्यू सेल। ये मेरी शॉप का एड्रेस वगैरह है ला।